अगर आपके मोटरसाइकिल के इंजन में से भी इस तरह की आवाजें आ रही है और मैकेनिक कह रहा है इंजन खुलेगा, तो इंजन खोले बगैर ही किस तरीके से आवाज़ों को ख़त्म कर सकते हैं। सबसे पहले आप इस आवाज़ को सुने। अब जैसा कि आपने आवाज़ सुनी है, जैसे ही काबले को ढीला करते हैं तो आवाज़ ख़त्म हो जाती है और जैसे ही काबले को टाइट करते हैं तो आवाज़ आना शुरू हो जाती है। अब इस मसले का हल क्या होता है कि मैकेनिक कहता है भाई इसका इंजन खुलेगा, फलाना बैरिंग खराब है, फलाना बैरिंग खराब है, तो गाहक क्या करता है, इंजन खुलवा देता है और बैरिंग वगैरह डलवा देता है। हालांकि मसला छोटा सा होता है, छोटा सा मसला होता है जिसकी वजह से बहुत ही ज्यादा आवाज़ करता है इंजन। अब मैकेनिक क्या कह रहा था कि इस मोटरसाइकिल का इंजन खुलेगा और वेट वाला बैरिंग इसका बहुत ही ज्यादा आवाज़ कर रहा है। और गाहक मेरे पास जब आया तो उसने मुझे कहा है कि भाई इसकी आवाज जरा सुनना। तो मैंने सुनी है, तो मैंने कहा भाई ये खत्म हो जाएगी, 2 मिनट लगेंगे। तो भाई ने कहा है कि ये आवाज खत्म कर दो, कितने पैसे लगेंगे? मैंने कहा सिर्फ और सिर्फ 50 रुपए का रूलर रबड़ ले आए, बाकी आपका जो दिल करे हमें दे देना मजदूरी का। तो उसने कहा कि ठीक है भाई, अगर 50 रुपए के अंदर आवाज खत्म होती है तो मुझे कर दे। मैकेनिक तो कह रहा था कि इंजन खुलेगा, लेकिन मैंने उसको बोल दिया है कि ये वाली आवाज जो है नए मॉडल के अंदर जेन्युइन आती है। ये ज्यादातर मोटरसाइकिलें बहुत ही ज्यादा आवाज करती हैं इस तरह की। उसके पीछे वजह सिर्फ यही है, जो आप ये रूलर रबड़ देख रहे हैं, ये रूलर रबड़ के अंदर होता है, जहां पर बुल्ड लगता है वहां पर बुश होता है। अगर ये बुश ना हो तो फिर भी मसला होता है, अगर ये बुश हो तो फिर भी मसला होता है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि नए मॉडल के अंदर ये वाली आवाज जेन्युइन होती है, क्योंकि जब मोटरसाइकिल हम नहीं लेते हैं तो उसके अंदर बुश वाला रूलर रबड़ डला होता है, जिसकी वजह से 2 से 3 साल चलने के बाद रूलर रबड़ आवाज करता है। और हम क्या करते हैं कि नई मोटरसाइकिल की टाइमिंग चेन निकाल के उसके अंदर लोकल टाइमिंग चेन डलवा लेते हैं। तो उससे फिर यही होता है कि इंजन की आवाज में वो चस नहीं रहती पहले वाली, और मोटरसाइकिल चलाने का मजा भी नहीं आता फिर, जिससे लोग कहते हैं कि हम अपनी मोटरसाइकिल को सेल कर देते हैं। आपने दोनों रूलर रबड़ को चेंज करना है और आपने टाइमिंग चेन भी चेक कर लेनी है। इस मोटरसाइकिल की टाइमिंग चेन थोड़ी सी ढीली थी, तो हमने नीचे से टाइट स्प्रिंग रख कर इसको टाइट कर दिया ताकि आवाज वगैरह बिल्कुल खत्म हो जाए। भाई मोटरसाइकिल की आवाज बिल्कुल खत्म हो चुकी है और मोटरसाइकिल चलने में काफी हद तक बेहतरीन हो चुकी है और गाहक भी बहुत खुश हो गया था जब हमने ये काम उसको करके दिया। अब आपने मोटरसाइकिल के इंजन की आवाज सुनी और खुद फैसला करना है कि क्या हमने उसकी मोटरसाइकिल के साथ ठीक किया या गलत। अब जैसा कि आपने आवाज सुन ली है, तो आपने ये वाला रूलर रबड़ तब्दील कर देना है, बगैर बुश वाला डाल देना है, तो इंशाल्लाह आपके मोटरसाइकिल के इंजन की आवाज भी काफी खामोश हो जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और हमें फॉलो करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। बहुत शुक्रिया आप सबका वीडियो देखने का।